ये है एलजी का वॉशिंग मशीन। इसमें प्रॉब्लम आ रहा है कि स्टार्ट करते ही एरर शो होने लगता है पीई का। तो पीई का एरर कब आता है? पीई का एरर तभी आता है जब इसका प्रेशर स्विच ख़राब हो, या तो इसका जो हार्नेस वायर है वो ख़राब हो, या अगर हार्नेस वायर भी सही है तो पीसीबी। लेकिन यहाँ पर इसका वायर ही अंदर से गल चुका है, तो ये आप देख सकते हैं अंदर से पूरा काला हो गया है। तो ऐसे में आप प्रेशर स्विच भी डालोगे तो फिर सही नहीं होगा। तो इसका वायर ही